Hello students, so in this video we are going to talk about how you have to prepare for JEE Advanced in the coming 1.5 or 1 month that you have. I hope aapke sabke JEE Mains online offline badhiya gaye honge aur aap shayad cutoff marks clear kar rahe honge jiski wajah se aap soch rahe honge whether should I prepare for JEE Advanced or not. So this video we are just going to talk about JEE Advanced, not bit set any other examination. Let me be very clear. So how you should prepare for JEE Advanced, this is the main thing, right? So, सबसे पहले अगर आपको सोचना क्या पड़ेगा जो मेरा आपके लिए एक पर्सपेक्टिव है, यू गाइस हैव प्रिपेयर्ड फॉर JEE फॉर द लास्ट 2 or 3 years, राइट? यू नो व्हाट इज योर करंट लेवल. आपको पता है आपने JEE एडवांस की तैयारी करी भी है या नहीं भी करी है. सो प्लीज जस्ट डू नॉट थिंक अबाउट द मार्क्स दैट यू आर गेटिंग एट JEE मेंस. सो लेट मी कैटेगराइज स्टूडेंट्स ऑन द बेसिस ऑफ देयर मार्क्स, दो इट इज नॉट अ वेरी गुड कैटेगराइजेशन, बट लेट्स स्टिल डू इट. सो द फर्स्ट थिंग इज दैट पीपल हु आर जस्ट अबाउट द कट ऑफ, चाहे जितनी भी कट ऑफ जाए, चाहे हम लोग कहते हैं कि यार 80-90 नंबर जाएगी, जितनी भी कट ऑफ जाएगी, लेट्स से यू आर जस्ट अबाउट द कट ऑफ, एक लोग जो कहां पर है 150 के आसपास है, 150 180 या 125 से 180 के बीच में है, और एक जनता जो 200 से ऊपर है, ठीक है. सो इफ यू आर अबाउट द कट ऑफ मार्क्स, आप कट ऑफ मार्क्स के आसपास बैठे हैं, तब भी घबराने की कोई बहुत ज्यादा बड़ी बात नहीं है. लेट्स टॉक अबाउट फर्स्ट ऑफ दोज कैटेगरीज, ठीक है, स्टूडेंट्स आर सिटिंग इन दैट कैटेगरी. If you are sitting in that category, you can really prepare for advanced, but I would say please do not. कई बार क्या होता है, हम लोग सिर्फ JEE को अपनी जिंदगी बना देते हैं, ठीक है, होनी चाहिए, मैं मना नहीं कर रहा हूँ. आपका टारगेट अगर JEE ही निकालना है तो आप वही निकालें, हो सकता है ड्रॉप करके भी निकालें, बट गिवन योर करंट सिचुएशन यू शुड नॉट टेक लाइटली दी अदर एग्जामिनेशन लाइक बेटसैट, मणिपाल, VIT, whatever examinations you have to start thinking about them also. I am not discouraging you to study from for JEE advanced. There have been examples where people who just cleared the cutoff have got very good rank at JEE Advanced also. So there are chances that you can do that also. But obviously, think maturely. The probability of doing that is less. आपको पता होना चाहिए सबसे पहले कि मेरा मेंस अगर पेपर खराब हुआ तो क्यों हुआ? क्या मेरे conceptual errors थे या सिर्फ एक bad day गया? So if that was just a single simple bad day, then not a problem, right? एक bad day उसको समझ के भूल भी जाओ. But if you feel that concepts were lacking and that's the reason where why you were not able to score at JEE Mains, then please be very cautious while preparing for JEE Advanced. Then I would say that it is better to prepare for remaining exams and maybe even drop and then take JEE Advanced next year. Now coming to the barrier of जो mid में आती है जनता, जो majority जनता होती है 150 number के आसपास वाली, plus minus 30 का जो median रहता है. So you guys can actually start preparing for JEE Advanced. In fact you should. और आपका focus कौन आना चाहिए? अपने topics को और strong करने के लिए. It might be possible that you had a bad day and that is why you scored just 150. शायद आपका कैलिबर था 250 का, but you just scored 150 because of one just bad day. Or you just scored 150, हो सकता है कि आपका 150 का ही potential हो. But I would recommend you that आप अभी इस समय क्या करें, जल्दी से topics filter out करें जो आपके strong हैं, medium हैं, easy हैं. There is still time for topics which are hard for you to make them into medium category. इस समय target क्या होना चाहिए? Course completion के ऊपर. और कोर्स कंप्लीशन में भी मतलब ये नहीं कि आप 100% कोर्स कंप्लीट करने के लिए बस जल्दी से जल्दी भागे, ये गलती शायद आप JEE मेंस में भी करके आए हैं. सो प्लीज, कोर्स करिकुलम इज नॉट नेसेसरी. हाउ मच कोर्स यू डू, डू इट 100%, दैट इज मच मोर इम्पोर्टेंट. सो 100% कोर्स करना जरूरी नहीं है, आई रिपीट इट अगेन, जितना कर रहे हो उसको 100% करना बहुत जरूरी है. सो फिगर आउट द टॉपिक्स व्हिच यू कैन डू रियली वेल, ट्राई टू एटलीस्ट कवर सिलेबस अराउंड 70% to 80% मिनिमम, इतना तो अटेम्प्ट करिए. और चैप्टर्स अगर नहीं भी बहुत ज्यादा अच्छे डिटेल में कर पा रहे हो तो कोर्स कवर पूरा करो. कोर्स कवर करने का क्या मतलब है, पीपल हु हैव प्रिपेयर्ड फॉर JEE मेंस फॉर द लास्ट 2-3 मंथ्स, यू मस्ट बी नोइंग कि JEE एडवांस का सिलेबस बड़ा अलग है. सो फॉर एग्जांपल, इफ आई जस्ट टॉक अबाउट मैथ्स, मैथ्स में तो बहुत डिफरेंस है JEE मेंस और JEE एडवांस के सिलेबस में. सो प्लीज फिगर आउट दोज टॉपिक्स व्हिच यू हैव लेफ्ट फॉर JEE मेंस एंड व्हिच आर रिक्वायर्ड फॉर JEE एडवांस. सो उन्हें निकालें, उन्हें रिवाइज करें, बेसिक प्रॉब्लम सेट निकालें. And look at the analysis of the JEE Advanced. I'll talk about this. Let's just talk about the 200 plus category. The 200 plus category or 250 inke marks ban rahe, they definitely would have prepared really well. So you guys just have to work really hard on the momentum part. Ki aapka momentum nahi bigadna chahiye. Aap logon ne iska matlab dhang se concepts padhe hue hain, dhang se revision kari hui hai. You just have to keep yourself going and going. होता क्या, कई बार एक बार टॉप पीरियड आ जाता है, फिर ब्रेक आता है, ब्रेक के बाद वापस वही काम करने में बहुत टाइम लगता है हम लोगों को. सो यू जस्ट हैव टू कैरी ऑन द मोमेंटम. नाउ टॉकिंग अबाउट फ्रॉम एवरी पर्सपेक्टिव दैट व्हाट यू शुड डू इन दिस वन मंथ ब्रेक दैट यू आर गेटिंग फॉर JEE एडवांस, सबसे पहला काम, सबसे पहले आप पास ईयर पेपर्स निकालें और उन्हें सॉल्व करना शुरू करें, राइट? दिस विल गिव ए गुड आइडिया दैट व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चंस आर आस्क्ड, राइट? एंड इफ यू एनालाइज, JEE एडवांस का पैटर्न थोड़ा थोड़ा JEE मेंस के तरीके का है.
और इसमें कोई बहुत चौंकने वाली बात नहीं है, हर एग्जाम का पैटर्न वैसा ही रहता है. सो एवरी एग्जाम विल आस्क यू सम इजी क्वेश्चंस, सम मीडियम और मॉडरेट क्वेश्चंस एंड सम रियली टफ क्वेश्चंस. दैट आल्सो हैपेंस एट जेई एडवांस. यस इट्स राइट, इफ यू अटेम्प्ट द पास ईयर यू विल गेट टू नो दैट. सो पीपल हु आर इन डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी, सो फॉर एग्जाम्पल कट ऑफ वाले लोग हैं जो, तो उनका टारगेट होना चाहिए कि यार अगर मैं सिर्फ इजी क्वेश्चंस ही फिल्टर आउट करके पेपर में सॉल्व कराऊं तो देर इज अ गुड चांस दैट यू कैन क्वालिफाई फॉर जेई एडवांस एज वेल. इफ यू जस्ट गो एंड स्टडी द डिटेल्ड एनालिसिस, 50% स्कोर पे आपकी टॉप 5000 में रैंक आ जाता है जेई एडवांस के अंदर. सो फॉर एग्जाम्पल इफ यू गेट 50% यू माइट बी सिटिंग एट वन ऑफ द ओल्ड IITs, though it's not a very good branch, it's up to you what you choose, but you will get into top 5000 ranks. If you score around 55 to 60%, that drastically shoots up you to up 3000 rank ke andar. So ye un logon ke liye bahut zaruri hai jo 150 number pe baithe hain aur wo soch rahe hain kya karna chahiye. Your target should be filtration, filtration and filtration. Please, ye galti aap logon ne mains mein bhi kari. अगर आप फिल्ट्रेशन करते या केमिस्ट्री टफ आ गया, आसान आ गया, किसी का मैथ्स लेंदी लगा, इसमें ना फंसते और पूरा पेपर अटेम्प्ट करने के ऊपर दिमाग ज्यादा लगाते तो शायद नंबर ज्यादा बनते. दिस द सेम थिंग इज गोइंग टू हैपन इन जेई एडवांस ऑल्सो, सो प्लीज डू नॉट डू द सेम मिस्टेक, राइट? सो प्लीज फोकस ऑन इजी एंड मॉडरेट, दे विल डेफिनेटली बी देयर इन जेई एडवांस, सो डोंट वरी अबाउट देम. सो जेई एडवांस के नाम का हवा नहीं मचाना, ठीक है? दूसरी मेजर बात, कंप्लीट दी सिलेबस. सो सिर्फ जो आपने पहले प्रिपेयर करा था वो शायद सफिशियंट ना हो, प्लीज चेक आउट दी सिलेबस ऑफ जेई एडवांस. There are some detailed topics in all the three subjects, physics, chemistry and maths. You have to cover at least the basics of everything. See, conceptual paper hota hai bahut zyada JEE Advanced. Jaise hum bolte JEE Mains. JEE Mains mein kya hota hai? Concept aata hai par bahut high level pe nahi pucha jata. JEE Advanced is purely a conceptual paper. And if you are really very good at concepts, so for example, physics mein, bahut sare log ekdam se sochte hain, yaar main advanced ke liye prepare kar raha hu. Let's start doing IRIDO. Don't just shift to IRIDO as of yet, right? आपको पता होना चाहिए क्या आपका potential भी है अभी IRIDO solve करने का. And if you figure out that you do not have that kind of potential right now, please stick to HC Verma. HC Verma solve करके भी आप advance में rank निकाल सकते हो. That's why I'm saying, please think maturely. 10 जगह मुंह मारने से फायदा नहीं होगा, 10 जगह मेरे जैसे बंदों की राय लेने से भी फायदा नहीं होगा. Honestly speaking, now it is the time to show maturity. You guys know what is good for you, how much you are prepared. You are your best judge. I cannot give you a suggestion, because you know what is best for you. Okay, third important thing, how many tests you should take. So, agar aap notice karo, JEE Mains mein aapki shayad kuch problem ye rahi hogi ki aapko test dene ki kala nahi aati thi. You were not used to taking test. And the problem is going to aggravate in JEE Advanced, because it is not a 3-hour test, it is a 6-hour test. Plus 2 hours, so that means it's an 8-hour test. So, 8 hours drilling, that means you need to require stamina not just for 3 hours, but for 8 hours. That's a hell lot of job that we are asking from you. Right, so people who are in the category of cutoff and 150 region, you guys have to still work very hard. आपको अभी syllabus भी खत्म करना है, और जिन लोगों ने topics JEE Advanced के नहीं पढ़े तो उन्हें topics भी पढ़ने हैं. तो आप क्या कर सकते हैं, हफ्ते में एक test देना शुरू करें अभी, ठीक है? और कोशिश करें कि या तो दो test अगर देते हो तो एक 3 घंटे वाला test दें और एक 6 घंटे का test दें. This is what you should actually try and attempt. 150 मार्क्स वाले ट्राई जरूर करें कि एक हफ्ते में एक 6 घंटे या 8 घंटे वाला जो पेपर है वो जरूर दें, और जो पेपर दें वो एप्रोप्रिएट उसी टाइम पे दें जो जेई एडवांस का टाइम फ्रेम है. कमिंग टू द पीपल हु हैव स्कोर्ड मोर देन 200 मार्क्स, फॉर देम देयर इज नॉट मच मोर टू रिवाइज इन टर्म्स ऑफ कॉन्सेप्ट्स, बिकॉज यू आर रियली वेरी थॉरो विद योर कॉन्सेप्ट्स. यू जस्ट हैव टू रिवाइज योर नोट्स, क्वेश्चंस दैट यू हैव डन. आई एम जस्ट गोइंग टू टॉक अबाउट दैट ऑल्सो, बट इफ आई जस्ट टॉक अबाउट द टेस्ट फॉर यू, your target should be to take as many tests as possible. So what you guys could do is, आप हर 2 दिन बाद test दे सकते हैं. एक test 3 घंटे का, अगले alternate days के बाद, मतलब alternate test जो होना चाहिए वो 8 घंटे वाला test, and juggle around this. Believe me, for all the 3 categories, test is the best way to revise syllabus, right? Because by this, you will also get hold of how to take test, how to filter, and plus आपका revision हो रहा है. What you have to do is, after taking the test, just do not see the marks. Please do not do that mistake. I've been telling you repeatedly, and students have gone through that in JEE Mains as well. Marks are least important. You should realize कहाँ concept में गलती हो रही है, मेरे किस तरीके की गलती हो रही है, plus क्या मैं filtering कर पा रहा हूँ, क्या मैं time manage कर पा रहा हूँ, क्या मैं subjects manage कर पा रहा हूँ. That is what you should focus more on in your mock test. Give as many mock tests as possible जो आपकी क्षमता में हो. तो अगर आप marks का criteria हटा दोगे, demotivation वाला criteria हटा दोगे, believe me, you will be able to take more and more mock tests, more and more mock tests. Means more and more marks at the final day, right? Do not see marks right now, see the marks at the final day, right? Talking about the content that you should study, again, 3 categories ke liye,
जो कैटेगरी जो 90 के आसपास बैठी है या 80 के आसपास बैठी है और वो फिर भी चाहती है कि मैं जेई एडवांस प्रिपेयर करूं बिकॉज आई थिंक आई हैव क्लियर द कट ऑफ, सो फॉर देम यू विल हैव टू स्टडी सम न्यू कॉन्सेप्ट्स, राइट? आपको नए कॉन्सेप्ट्स पढ़ने पड़ेंगे, तो हो सकता है नई किताबें भी करनी पड़े, तो बहुत ज्यादा फूफाएं किताबें मत करना सीधा कि दैट फॉर फिजिक्स यू टेक एरडो, फॉर मैथ्स यू स्टार्ट सॉल्विंग फॉरेन ऑथर्स ऑल नाइट एंड ऑल दीस काइंड ऑफ थिंग्स. स्टिक टू द बेसिक. आपका टारगेट शायद पेपर में जाके 70% या 80% मार्क्स स्कोर करना नहीं, और टारगेट इज वेरी सिंपल, टू स्कोर 50% मार्क्स. फॉर 50% मार्क्स और टारगेट इज टू फिल्टर आउट इजी क्वेश्चंस. स्टिक टू दैट. फॉर दैट यू जस्ट नीड टू बी वेरी स्ट्रॉन्ग ऑन इजी क्वेश्चंस. फॉर दैट यू नीड टू कवर द कॉन्सेप्ट पार्ट वेरी वेल, सो दैट आपको कॉन्सेप्ट में हिलाया जाएगा. स्ट्रेट फॉरवर्ड कोई भी क्वेश्चन नहीं आता है जेई एडवांस में, वहां फिरा के आएगा, पर आसान अभी भी होगा. सो आपका टारगेट होना चाहिए कवर द टॉपिक्स विच आर इन जेई एडवांस, प्लस डू देम थॉरली डूइंग क्वेश्चंस ऑन अ रेगुलर बेसिस, प्लस वन टेस्ट एवरी वीक. फॉर 150 पीपल कैटेगरी यू नीड टू, यू मस्ट हैव ऑलरेडी डन कॉन्सेप्ट्स रिलेटेड टू जेई एडवांस. अब आपके पास टाइम है उन्हें रिवाइज करने का. रिवाइज कैसे करेंगे? बहुत ज्यादा नई किताबें नहीं करनी है, अपने क्लास नोट्स, अगर आप कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट में जा रहे थे क्लास नोट्स पढ़े, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्लास. अब इस समय आपका तरीका होना चाहिए कि कोचिंग इंस्टीट्यूट में जो आपने 2 साल लगाए हैं, 1 साल लगाया है, उसका फायदा उठाया जाए. हर कोचिंग इंस्टीट्यूट अच्छा होता है क्योंकि वो सिलेक्टेड प्रॉब्लम्स कराता है. सो आपका काम बचाता है कि आपको शायद 3 या 4 किताबें नहीं करनी पड़ेंगी, आपको ऑलरेडी सिलेक्टेड क्वेश्चंस कराते हैं. डू देम. जितने भी आपने 2 साल के अंदर टेस्ट पेपर्स दिए थे या जो आपने अच्छे क्वेश्चंस मार्क करे थे कि यार ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, किसी किताब के अंदर मिला या टेस्ट पेपर के अंदर मिला, तो प्लीज उसे सॉल्व करना शुरू करें, उससे सीखने की कोशिश करें वापस से वापस. रिविजन इज मच मोर इम्पॉर्टेंट, न्यू विल नॉट हेल्प यू दैट मच. फॉर 200+ कैटेगरी आई वुड से आप तो ऑल्टरनेट डेज पे ही पेपर देना शुरू कर दो, और जो भी नया चीज पेपर में मिलता है उससे ही हम आगे करना शुरू करें. फॉर यू जस्ट इफ यू वांट टू इंप्रूव योर स्कोर, इंप्रूव योर रैंक, मे बी स्कोर 70% इन जेई एडवांस व्हिच विल गिव यू अ रैंक अंडर 500 स्ट्रेट अवे, यू शुड बी रियली वेरी स्ट्रॉन्ग ऑन हाउ टू यूटिलाइज दोस 8 आवर्स. सो उस 8 घंटे की जो यूटिलाइजेशन है वो कभी हो सकती है जब आप ज्यादा से ज्यादा टेस्ट दें. सो फॉर एग्जाम्पल देर आर 48 डेज, आई वुड रिकमेंड यू टू टेक 15 मॉक टेस्ट. अगर आप 15 टेस्ट दे देते हो, बिलीव मी नोबडी कैन स्टॉप यू फ्रॉम गेटिंग दैट टॉप 500 और अंडर टॉप 700 रैंक एट जेई एडवांस, राइट? सो लास्ट टू एंड दिस ऑल, डोंट गेट टू मच टेंस, टू मच एंशियस, एंड बहुत ज्यादा सुनने की जरूरत नहीं है इधर जाके उधर जाके. यू नो वॉट इज बेस्ट फॉर यू. आई एम अगेन रिपीटिंग इट टू यू, प्लीज स्टार्ट हैविंग कॉन्फिडेंस इन यू. यू गैज नो एवरीथिंग, राइट? तुम्हें मेरे जैसे बंदे या और किसी टीचर की जरूरत नहीं है. टीचर्स आर डेफिनेटली इंपॉर्टेंट, यू शुड लिसन टू देम, बट नॉट टू मच. कई बार क्या होता है, हम सुनने सुनने में बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट करते हैं और फिर एट द एंड ऑफ द डे वी गेट कन्फ्यूज. You know what is your potential, how much you have prepared, let's be matured, think of a practical target. अब आप क्या आ रहे हैं 90 नंबर, आप बोलोगे मैं टॉप करूंगा जेई मेंस या आई टी दिल्ली में जाकर कंप्यूटर साइंस करूंगा या आई टी बॉम्बे में कंप्यूटर साइंस करूंगा. सो आई वुड से देयर आर चांसेस, 0.1% चांस है कि आप बहुत ऑनेस्टली और प्रैक्टिकल बात कर रहे हो. सो बी प्रैक्टिकल, डिसाइड ऑन योर ओन. ओके गाइज, सो बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आर साइड. मैथोन गो विशेज एवरीवन, एवरी स्टूडेंट हु इज प्रिपेयरिंग फॉर जेई एडवांस फ्रॉम द बॉटम ऑफ आर हार्ट, so that you can get into that prestigious colleges of this particular country. And yes, we do have JEE Advanced Crash Course for Maths running. So in case if you guys are interested to learn from some really good questions, so what our advanced course is all about, we are not going to teach you the topics which are you might not have covered for JEE Mains. Hamara wo target nahi hai usme. So basically, it is more apt for guys who have 150 and 200 categories. But we will teach you concepts using questions. So for example, complex numbers में geometry का जो part होता है वो mains में आता ही नहीं है. तो हमने क्या करा, सिर्फ geometry of complex numbers को questions के through पढ़ाना शुरू करा. Rather than हम पढ़ाएं, हमने कहा यार questions के through पढ़ाते हैं. Similarly, binomial theorem है. Binomial theorem में पढ़ाने लायक हमारे पास conceptual level में बहुत कुछ नहीं है. It is the kind of questions that are being asked at JEE Advanced which make it tough. So हमने क्या करा, सबसे tough से tough question लिया और कोशिश करी उससे 3 या 4 concepts आपको समझाए गए. So for example, even if a tough question comes, you can visualize that there were some easy concepts involved in that particular question. That is what we have guys have done at the JEE Advanced Crash Course. If you guys feel that you should join, feel free. We have done a tremendous job in preparing that advanced course. Maybe that could be a fruitful for you as well. God bless you all. Keep working hard. We'll come up with another video for those students who are preparing for BITSET and other exams and they might not have done well for JEE Mains. And this is not the end of the world. Please remember that. God bless you all. Keep working hard.